अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपके साथ नज़ला, खांसी और ज़ुकाम की रेमेडी शेयर करूंगी। ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। मौसम तब्दील हो रहा है, इसमें आप बना सकते हैं। सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, मेरी वीडियो एंड तक देखें ताकि आपसे कोई चीज़ मिस ना हो जाए। चलें रेसिपी स्टार्ट करते हैं। रेमेडी के लिए सबसे पहले पैन के अंदर घी ऐड करेंगे। देसी घी लिया मैंने 4 टेबल स्पून। फ्लेम मैंने पैन के नीचे ऑन कर ली है। 4 टेबल स्पून मैंने बेसन लिया है। अब बेसन को लो फ्लेम पे भूनेंगे चम्मच चलाते हुए। बेसन को 4 से 5 मिनट भून लेंगे। बेसन को मैंने भून लिया 4 से 5 मिनट। अब इसके अंदर पानी ऐड करेंगे। 1.5 कप पानी जाएगा। इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे पानी के अंदर। आधा कप पानी और ऐड करेंगे। बेसन को मैंने अच्छी तरह हल कर लिया पानी के अंदर। अब इसको बॉयल आने देंगे। बेसन बॉयल होना शुरू हो गया। अब इसके अंदर बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। शक्कर 2 टेबल स्पून, ये ब्राउन शक्कर मैंने ली है, ये ऐड कर देंगे। मिश्री 1 टेबल स्पून, ये ऐड करेंगे। पीसी हुई सूंड 1/2 टी स्पून, ये ऐड करेंगे साथ। ये मिक्स नट्स हैं मेरे पास, ये मैंने पीस के रखे हुए हैं। 1 टेबल स्पून खसखस, 1 बादाम, 1 काजू, 1 अदद मैंने अखरोट लिया था, उनको मैंने बारीक पीस लिया, ये ऐड कर देंगे साथ। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। सारी चीज़ें अच्छी तरह मिक्स हो गई हैं, ये बिल्कुल तैयार है। अब मैं इसकी आग बंद कर देती हूँ और इसे सर्व करती हूँ। इसको मैं बाउल के अंदर निकाल रही हूँ। ये बहुत ही मज़े की खुशबू आ रही है। बहुत मज़े की रेमेडी हमारी तैयार हुई है। ये सर्दियों के लिए बहुत ही अच्छी है। आप ज़रूर इसे बना के पिएं। सोने से पहले आप ज़रूर लें गरम गरम। स्पेशली बच्चों को आप ज़रूर दें ये। इसको मैंने बाउल के अंदर निकाल लिया। ये नज़ला, खांसी और ज़ुकाम के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। आप इसको रात को सोने से पहले आधी कटोरी ले सकते हैं। ये बहुत मज़े की बनती है। आप ये बच्चों को भी बना के दें और ख़ुद भी खाएं। आप इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें।